अगर आपको जल्दी अमीर बनना है तो आपको समुद्र में गोता लगाना होगा। ये बात भले ही आपको अजीब लगे, लेकिन प्रैक्टिकल रूप से समुद्र दुनिया के हर इंसान को अमीर बना सकता है। आज भले ही इंसान अंतरिक्ष को जानने में लगा है, लेकिन क्या आपको पता है कि हम पृथ्वी पर मौजूद समुद्र के केवल 5% हिस्से को ही जान पाए हैं। ये तो आपको पता ही होगा कि समुद्र से ही जीवों की उत्पत्ति हुई थी, जो समय के अनुसार अपनी प्रजाति को लगातार परिवर्तित करती आ रही है। पूरे पृथ्वी का 71% हिस्सा समुद्र से ढका हुआ है। ऐसे में प्रशांत महासागर के मारियाना ट्रेंच में चैलेंजर डीप नाम की एक ज्ञात जगह है, जिसकी गहराई 10 से 11 किलोमीटर है। यहाँ सूर्य की रोशनी नहीं पहुँच पाती, जिसके कारण घना अंधकार होता है और यहाँ पानी का प्रेशर भी काफी ज्यादा होता है। आपको क्या लगता है, समुद्र और अंतरिक्ष में से कौन ज्यादा मिस्टीरियस है? कमेंट में जरूर बताएं।